نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف ہر طرح کی بڑائی ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے جس نے قرآن مجید میں سورہ حشر کے اندر ہمارا نام لے کر مسلمانوں کا مومنوں کا نام لے کر ہم سے خطاب کر کر اس نے یہ فرمان جاری کیا ہے یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والوں ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں جب بھی یہ لفظ قرآن مجید میں گزرتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والوں اس کا مطلب یہ ہے اللہ عز و جل بندے سے کچھ کہہ رہا ہے اور خاص طور سے مومنین سے خطاب کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والوں اتقوا اللہ اللہ سے ڈرو ولتنظر نفس ما قدمت لغد ہر انسان کو چاہیے ہر نفس کو چاہیے اس نے کل کے لیے کیا تیار کیا ہے اس پر غور کرے ولتنظر غور کریں دیکھ لیں نفسن ہر نفس ہر انسان اس بات پر غور کریں ما قدمت لغت کل کی کیا تیاری ہے ما قدمت پھر اس کے بعد ایک بار اور ایک مرتبہ اور واتقوا اللہ اللہ سے ڈرو ان اللہ خبیر بما تعملون بے شک اللہ تبارک و تعالی خبر رکھنے والا ہے تمہارے ہر عمل سے تم کیا کر رہے ہو اللہ تبارک و تعالی باخبر ہے دنیا سے چھپا سکتے ہو لوگوں کی آنکھوں سے چھپ سکتے ہو اللہ تبارک و تعالی سے چھپ نہیں سکتے ہو یہ قرآن مجید کی آیت کریمہ ہے آیت نمبر 19 سورہ الحشر ہے آج کا جو خطبہ ہے جمعہ کا خطبہ اسی آیت کی روشنی میں مجھے آپ کے سامنے کہنا ہے معزز دوستوں میرا یہ معمول ہے
कोई भी आयत करीमा पढ़ने के बाद उसकी तफसीर अगर अल्लामा इब्ने कसीर ने की है या इमाम कुर्तुबी ने की है या इमाम तबरी ने की है या इब्ने अब्बास से मुझे मिलती है रजी अल्लाह अन्हुमा, पहले मैं वो पढ़ता हूँ। इस आयत की शरह में अल्लामा इब्ने कसीर रहिमहुल्लाह का ये लफ्ज है, हासिबू अनफुसकुम, अपने आप का हिसाब ले लो, दूसरों का नहीं, अपने आप का हिसाब लो। हासिबू अनफुसकुम कबल अन तुहासबू, कबल इसके कि तुम्हारा हिसाब लिया जाए, जैसे ही तुम्हें कब्र में रखा जाएगा तुम्हारा हिसाब शुरू हो जाएगा, तुम्हारी काउंटिंग शुरू हो जाएगी। इब्ने कसीर कुरान की इस आयत की शरह इन लफ्जों में कर रहे हैं, अपने आप को खड़ा करो, अपने आप से सवाल करो, अपने आप का मुहासबा करो। अच्छी उर्दू में इसे कहते हैं मुहासबे नफ्स, करो अपने नफ्स का मुहासबा करो और अपने आप को देखो कि मैं कहां खड़ा हुआ हूं। आज अगर मैं मर जाऊंगा तो मेरी क्या हालत है, कितने लोगों को कर्जा देना है, कितने लोगों की जिम्मेदारियां मेरे ऊपर हैं, कितने लोगों के हुकूक मेरे ऊपर मौजूद हैं, हुकूकुल्लाह में मैं कितना बड़ा गुनेगार हूं, हुकूकुल इबाद में मैं कितना बड़ा गुनेगार हूं, अपने आप का हिसाब लेकर देखो मेरे भाई। इब्ने कसीर यही कहते हैं हासिबू अनफुसकुम कबल अन तुहासबू, तुम्हारा हिसाब लिया जाने से पहले पहले मेरे भाइयों अपने आप का हिसाब ले लो। वंदुरु, और गौर करो, देखो मादा इद्दखरतुम लिअन्फुसिकुम, मेरे मालदार भाइयों, मेरे साथियों, मेरे मुसलमान भाइयों, ये इब्ने कसीर का कितना अच्छा लफ्ज है, देखो वंदुरु, गौर करो जिंदगी में, ठंडे दिमाग से बैठकर सोचो मादा इद्दखरतुम लिअन्फुसिकुम, अपने लिए तुमने क्या जमा किया है, क्या गौर करना है, गौर क्या करना है भाइयों, गौर क्या करना है, दूसरों के लिए क्या जमा किया है वो नहीं, अपने लिए तुम कल कयामत में अल्लाह के सामने पेश किए जाओगे रोजे कयामत के लिए तुमने क्या जमा किया है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो मशहूर हदीस है, आप में से अक्सर हजरात उस हदीस से वाकिफ हैं, अब्दुल्लाह इब्ने शखीर रजी अल्लाह उस हदीस के रावी हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद की आयत पढ़ रहे थे, अब्दुल्लाह बिन शखीर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए, दाखिल हुए वहां, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान मुबारक पर ये आयतें वारिद थीं, आप इसकी तिलावत कर रहे थे, अल्हाकुमुत्तकाफुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे पढ़ रहे थे, अल्हाकुमुत्तकाफुर, जी तुमको हलाक कर दिया है कसरत ने, जी कसरत, कसरत समझते हैं जी, ज्यादती की चाहत ने, कसरत की चाहत ने, एक घर बस नहीं हो रहा है दो चाहिए, दो बस नहीं हो रहे हैं तीन चाहिए, तीन भी बस नहीं हो रहे हैं चार चाहिए। सुभान अल्लाह, किसी जमाने में बहुत कम थे, अल्लाह ने जरा ऊपर उठाया है, यहाँ कनात की जिंदगी नहीं और ऊपर दुनिया में हमें जाना है। कुरानी मजीद ये कहता है ये कसरत की भूख ने, इस कसरत की भूख ने, ये कॉम्पिटिशन की जिंदगी ने तुम्हें बर्बाद कर दिया है। ये किसका लफ्ज है, ये मेरा नहीं, मेरे गुनहगार अब्दुल खदीर का नहीं है लफ्ज, ये लफ्ज है अल्लाह अज़्ज़ा वजल का, अल्हाकुम अल्हाकुम तुम्हें हलाक कर दिया है, तकासुर तकासुर ने हलाक, तकासुर किसे कहते, कसरत, हर चीज की कसरत तुम्हें चाहिए, सुभान अल्लाह, जी हाँ, हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, और ये सिलसिला कहां तक चलता है, कब्रस्तान को जाने तक यही सिलसिला है, आदमी थकता नहीं, मरने से एक दिन पहले भी उसके जहन के अंदर दुनिया भरी हुई है, जी हाँ, डॉक्टर अगर उसे कह भी दे तुम्हें कैंसर है फोर्थ स्टेज में है तुम मरने वाले हो, उस वक्त भी उसे अल्लाह याद नहीं आता, उस वक्त भी उसे आखिरत याद नहीं आती, उस वक्त भी उसके जहनों के अंदर दुनिया भरी हुई रहती है, ऐसा कुरानी मजीद में अल्लाह ने कहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आयतें पढ़े, दो आयतें आप ये सूरत पढ़ रहे थे, अब्दुल्लाह बिन शखीर रजी अल्लाह अन आए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए, नबी करीम सल्लम के प्यारे अल्फाज कितने अच्छे अल्फाज हैं, यकूलु इब्न आदम माली माली, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लफ्ज है, आदम का बेटा ये कहता है, मैं मेरी बात मुकम्मल करूंगा, बच्चों से मेरे प्यारे अजीज बच्चों से गुजारिश है, जहां बैठे हैं वहीं बैठिए, इधर से उधर उधर से इधर ना जाइए मेरे अजीज लखते जिगर, मेरे प्यारे बच्चों जहां बैठे हैं आप वहीं बैठे, इधर से उधर ना जाएं। जुमा के खुतबे के बारे में अहादीस में ये लफ्ज आता है,
फरिश्ते भी बैठ जाते हैं खुतबा सुनने के लिए। अगर सामने आप कंकरी पड़ी है उसे भी आप साफ नहीं कर सकते बार बार। बाजू वाला अगर कुछ ऐसी हरकत कर रहा है जिस पर मना करना है तो आप मना भी नहीं कर सकते जुमा के खुतबे के अंदर। ये आदाब खुतबा है। इसलिए मेरे प्यारे बच्चों आप बैठे एक जगह पर गौर से खुतबा सुनने की इंशाल्लाह कोशिश करें। हदीस सुन लें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी सी हदीस है। यकूलु इब्न आदम, आदम का बेटा ये कहता है, माली माली, सुभान अल्लाह, मैं हर हफ्ता सुनता हूँ, ये हर हफ्ता में सुनता हूँ, सुभान अल्लाह, ये मेरी प्रॉपर्टी है, ये मेरा माल है, माली मेरा माल है, माली ये मेरा माल है, ये बिल्डिंग जो है वो मेरी है, फला जो बिल्डिंग है वो मेरी है। यकूलु इब्न आदम माली माली, सुभान अल्लाह। आप सुनते नहीं सुनते हैं? आपके सामने ऐसे लोग आकर बैठते हैं नहीं बैठते हैं? मुझे जवाब दीजिए, मुझे जवाब दीजिए मेरे भाइयों, आपसे मैं सवाल कर रहा हूं, क्या आप नहीं सुनते ऐसे लोगों को जिन्हें दुनिया की दौलत पर इतना गुरूर है? मैंने एक आदमी को बोलते हुए सुना, सुभान अल्लाह, घोड़े में और गधे में बड़ा फर्क है। क्या बोलता है, क्या बोल रहा है ये आदमी? घोड़े में और गधे में बड़ा फर्क है। मैं उससे जब तफसील पूछा, तफसील क्या है, मालदारों के बच्चे घोड़े हैं और गरीब के बच्चे गधे हैं। क्या समझते हैं ये लोग, समझते क्या हैं ये लोग? जी ये मैंने सुना है, मैं झूठ नहीं कह रहा हूँ, मैं मिंबर पे खड़े होकर कह रहा हूँ। ऐसे भी लोग दुनिया में मौजूद हैं जो अपने बच्चों को बहुत ऊंचा समझते हैं और दूसरों के बच्चों को गिरा हुआ समझते हैं। है दुनिया में ऐसे लोग, और उनकी जबान से ये लफ्ज मैंने सुना है, घोड़े में और गधे में क्या फर्क नहीं होना चाहिए? अल्लाहू अकबर, अल्लाह बेहतर जानता कौन घोड़ा है कौन गधा है। जी कहां कहां से बच्चों को निकाल के अल्लाह ने हीरे बना दिए, अल्लाहू अकबर, कहां कहां से उठाया रब ने और कहां पहुंचा दिया मेरे अल्लाह अज़्ज़ वजल ने, सुभान अल्लाह। कितने उलमा इकराम के बच्चे हैं जिनमें एक भी आज आलिम मौजूद नहीं है। कितने लोग ऐसे हैं जो ऑटो चलाया करते थे, तरकारी बेचा करते थे, सड़क पर तिजारतें किया करते थे, आज उनके बच्चे दकातीर हैं, दकतूर हैं, मदीने से फारिग हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये अल्लाह की मर्जी है, ये रुतबे बुलंद मिला जिसको मिल गया, अल्लाह जिसे चाहे ये नवाजेगा। यकूलु इब्न आदम माली माली, सारी जिंदगी भर माल पे कभी गुरूर ना करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या है आदम के बेटे का माल, क्या है माल? सुभान अल्लाह, नबी ने तीन ही चीजें कही, अल्लाह के रसूल गलत नहीं बोल सकते। ये तीन चीजों के अलावा दूसरों की है, जो कुछ कर रहे हो अपने लिए जमा नहीं कर रहे हो। इब्ने कसीर ने जो कहा रहिमहुल्ला, अपने लिए नहीं जमा कर रहे हो, दूसरों के लिए जमा कर रहे हो। याद रखो, मैंने गुज़िश्ता जुमा कहा, जी हाँ, मस्जिद नबवी में हम बैठे हुए हैं, वहां से एक शेख हमें लेकर, अभी कुछ दिनों पहले एक शेख हमें कुछ बातें कहे, हमसे सवाल किया उस शेख ने, कहो तुम्हारा नाम क्या है, तुम्हारे वालिद का नाम क्या है, वालिद के वालिद का नाम क्या है। यहाँ तक गाड़ी चली हमारी, ठीक है, मेरा नाम, वालिद का नाम, वालिद के वालिद का नाम, हम पांच छह अफराद बैठे थे, वहां से लेकर गए मस्जिद नबवी में, ये गुफ्तगू नहीं हुई, वहां से लेकर अपने घर गए, घर में उन्होंने बिठाया और ये सवाल उन्होंने हमसे घर में किया। जी वालिद का नाम ठीक है, दादा का नाम, वहां तक हम पहुंचे, सुभान अल्लाह। मैंने थोड़ी तहकीक की थी, मुझे पांच नाम मालूम थे, मेरे वालिद के, उनके वालिद का और उनके वालिद का, तकरीबन पांच जनरेशन मैं जानता था। मेरे अलावा हमारी सारी मजलिस के अंदर एक भी फर्द ऐसा नहीं था जिसे दादा के ऊपर नाम मालूम हो। किसके ऊपर? दादा तक नाम मालूम है, सुभान अल्लाह। शेख ने कहा, एक दिन आ जाएगा तुम्हारी औलाद तुम्हारा नाम भी याद नहीं रखेगी, तुम्हारा नाम भी याद नहीं रखेगी, बहुत दूर की बात है, तुमने क्या किया फला किया, तुम्हारा नाम भी याद नहीं रखेगा। ऐसी औलाद के लिए अपनी दुनिया को बर्बाद ना करो, अपनी आखिरत को बर्बाद ना करो, ऐसे काम करो कि मरने के बाद वो काम तुम्हें काम आए, सुभान अल्लाह। बात सही कही उन्होंने, मैंने शुक्रिया अदा किया उनका, आपने सही कहा है। यकीनन आप अंदाजा लगा लें, चार लोगों को बिठा के पूछे, आप अपने आप से पूछ लें, कई लोगों से मैंने पूछा है, दादा का नाम में भी गड़बड़ी है,
दादा के नाम में भी गड़बड़ी है, लोग हमारा नाम भी याद नहीं रखेंगे, ऐसी ऐसी दुनिया के लिए हम अपनी आखिरत को क्यों बर्बाद कर रहे हैं मेरे भाई। नबी ने जो तीन बातें कही, मैंने 10 मरतबा 5-6 सालों में इस यहां मिंबर रसूल से मैंने यह हदीस तुम्हारे सामने कही है, आपको याद दिला देता हूं। तीन चीजों को छोड़कर बाकी कोई चीज हमारी नहीं है। अल्लाह के रसूल ने कहा, जो तुमने खा लिया वो तुम्हारा है। सुभान अल्लाह, जो तुमने खा लिया वो तुम्हारा है। अल्लाह से मैं दुआ करता हूं, अल्लाह खाने में अल्लाह हमें इसराफ से बचाए। जी जहन में रखें, अल्लाह हमें खाने से इसराफ करने से बचाए। मैंने एक बार एक हदीस यहां मिंबर से बयान की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, अल्लाह के रसूल ने कहा मेहमान के साथ तकल्लुफ करने से नबी ने मना किया है। हदीस है ये, मेहमान को डाल लो भाई, फिर डाल लो भाई, फिर डाल लो भाई, बार बार बार, वो नहीं खाना चाहता बेचारा, मगर उसे डाल डाल के इससे अल्लाह के नबी ने मना किया है। बात खत्म हो गई, नबी की हदीस सामने आ गई, इत्तेफाक से मैं खुद मेहमान बन गया। हमारे कुछ मुसल्लियों का मैं खुद मेहमान बन गया। अब वो जरा मुस्कुरा के, जरा सा क्या वो मजाक उड़ा रहे हैं या फिर क्या बोल रहे हैं जी, वो खुद मुझे डालने से पहले ये हदीस बतौर मजाक पेश कर रहे हैं कि अगर ये हदीस हम डाल देंगे शेख क्या। नहीं नहीं, हदीस में कभी मजाक ना कीजिए अल्लाह के लिए, हदीस में कभी अल्लाह के लिए मजाक ना कीजिए। जो हमने खा लिया, अल्लाह इस खाने पीने में खास तौर से आपसे भी मैं कहता हूं, और मैं इंशाअल्लाह तबारक तआला अल्लाह से दुआ हूं, दुआ गो हूं अल्लाह ताला से, शादियों में खाने पीने के मसाले में अल्लाह हमें इसराफ करने से बचाए। डायरेक्ट बात करेंगे, इधर उधर की बात नहीं करेंगे। जहां इसराफ सबसे ज्यादा हो रहा है उसी पर बात करते हैं, और खास तौर से सारे मेरे मालदार भाइयों आपसे मेरी गुजारिश है, सुभान अल्लाह, जितनी सादी शादी आप कर सकते हैं करके दिखाइए। गरीब अगर सादी शादी करता है अच्छी बात है, मगर अगर मालदार करता है तो बहुत अच्छी बात है। अगर मालदार अल्लाह देने के बावजूद भी मालदार अगर करता है यह बहुत अच्छी बात है, सुभान अल्लाह। इस मजलिस में अल्हम्दुलिल्लाह कुछ लोग मेरी गवाही देंगे, अभी इस हफ्ते में मैंने एक निकाह पढ़ाया है, सारे निकाह में सिर्फ 17 लोग मौजूद। कितने कितने? 17 लोग। जी हाँ, 1700 नहीं, 17 लोग, और पूरी दावत का खर्चा 7000 रुपए पूरी। इस मजलिस में वो नौशो बैठा है, अल्हम्दुलिल्लाह। दुआ कीजिए अल्लाह उसकी जिंदगी में खैर व बरकत अता फरमाए, दुआ करें अल्लाह उसकी जिंदगी में खैर व बरकत अता फरमाए। ये शादियां होती हैं, सिर्फ सुनना नहीं है, उस पर अमल भी करना है। शादी का पूरा दावत का खर्चा मैं सामने खड़कर वो खर्चा दिलाया हूँ, इतना खर्चा हुआ है, अब दे दीजिए। 7000 रुपए में सारी शादी हो गई है, अभी इस एक हफ्ते के अंदर मैंने उसका निकाह पढ़ाया है। अल्हम्दुलिल्लाह, जो तूने खा लिया वो तेरा है, जो तूने पहन लिया वो तेरा है। तीसरी चीज जो अल्लाह के रसूल ने फरमाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो तूने सदका कर दिया, अल्लाहु अकबर, जो अल्लाह के रास्ते में दे दिया वो तेरा है। ये तीन चीजों को छोड़कर याद रखो, अल्लाह के लिए याद रखो, और कोई चीज हमारी नहीं है। यही इब्ने कसीर कहते हैं, मादा इद्दखरतुम लिअनफुसिकुम, अपने आप के लिए तुमने क्या तैयार किया है। जरा गौर कर लो मेरे भाइयों, मिनल आमालिस सालिहा, ये कुरान मजीद की आयत और उसकी शरह। तकरीबन कुछ मिनट हमारे पास बाकी रह गए हैं, मैंने कई आयतें नोट की हैं अपने आप का जायजा लेने के लिए। सबसे बड़ा मुजाहिद कौन है? ये यूट्यूब में भी मेरी क्लिप घूमती रहती है, लोग रिकॉर्ड करके डाल देते हैं। आज दोबारा मैं तुम्हारे सामने कहता हूं, सबसे बड़ा जिहाद करने वाला कौन है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसे कहा ये आदमी सबसे बड़ा जिहाद करने वाला है? 10 मिनट मेरे जुमा के बाकी हैं, इसमें जितना मैं बोल सकता हूं बोलकर अपनी बात को मैं इंशाअल्लाह खत्म करना मुनासिब समझता हूं इंशाअल्लाह ताला। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबा है, हज का मौसम चल रहा है, हर जाने वाले हाजी साहब आपसे मेरी एक गुजारिश है, तीन चीजें तैयार करके यहां से जाइए। शेख अल्बानी रहमहुल्लाह कहते हैं, तीन चीजें रहें तो उम्मीद है तुम्हारा हज कबूल होगा इंशाअल्लाह। तीन चीजों की तैयारी करके आप यहां से निकलें, आपकी जिम्मेदारी है, जो मेरे भाई यहां बैठे हैं ये तीन चीजें उन तक पहुंचाएं जो हज पे जा रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। ये तीन चीजें बतौर अमानत उन तक पहुंचाएं, चाहे उसे अच्छा लगे चाहे उसे बुरा लगे, आप अपनी जिम्मेदारी से बरी हो जाए इंशाअल्लाह। तीन चीजें आप बताएंगे इंशाअल्लाह, जो माल तुम खर्च कर रहे हो वो हलाल का हो, हराम के माल से ना जाए इंशाअल्लाह ताला। कोई जरूरी नहीं, हज फर्ज ही नहीं हुआ तुम पर हज फर्ज ही नहीं हुआ। पहली चीज, हलाल माल से जाएं,
जी हाँ, मैं इस मौके पर हमारे एक उस्ताद, अभी एक उस्ताद का इंतकाल हुआ है, आप सभी लोगों को, मैंने आज सोचा उस्ताद पर आज जुमा का खुतबा देते हैं, मेरी तैयारी उस पर मुकम्मल नहीं हुई, मेरी तैयारी उस पर मुकम्मल नहीं हुई, मैंने रख लिया अगली जुमा इंशाल्लाह, मैं उस्ताद का हक क्या है, मैं इंशाल्लाह अगली जुमा दूंगा, पूरी तैयारी कर उस जुमा के खुतबे का हक अदा करने की मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा। मैं, मेरे उस्ताद जा रहे थे, पहले दुआ कर दीजिए इंशाल्लाह, आप जितने लोगों को यहाँ देख रहे हैं इस मिंबर पर, चाहे वो शेख तारिक हो, चाहे शेख साबिर अली साहब हफिजहुल्लाह हो, या कोई भी जो भी यहाँ खिदमत, बहुत सारे लोग उनके शागिर्द हैं, मैं भी उनका शागिर्द हूँ, जो आज ये खुतबा दे रहा हूँ उन्होंने ही सिखाया है, आज कुछ कलिमात बोलने के लायक हुआ हूँ तो यकीनन हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है कि माँ बाप हमें आसमान से जमीन पर लेकर आते हैं और उस्ताद हमें जमीन से आसमान पर लेकर जाता है। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ये बोला करते थे, माँ बाप हमें आसमान से जमीन पर लेकर आते हैं और उस्ताद होता है सुबहान अल्लाह जो हमें जमीन से आसमान पर लेकर जाता है। मैं समझता हूँ इस वक्त साउथ इंडिया के अंदर इतनी बड़ी शख्सियत मेरे इल्म के मुताबिक मौजूद नहीं रही जो तकरीबन 5 साल शेख अल्बानी रहमहुल्ला से डायरेक्ट सामने बैठकर, क्लास में बैठकर शेख अल्बानी से जिन्होंने बुलुगुल मराम पढ़ा है और जिन्होंने शेख बिन बाज रहमहुल्ला से तकरीबन 4 साल फिक्ह पढ़ा है, जिन्होंने शेख शनकीती रहमहुल्ला से तफसीर पढ़ी है, जो दुनिया के बड़े बड़े 100 साल के उलमाए कराम से सामने बैठकर अल्हम्दुलिल्लाह जिन्होंने इक्तिसाब इल्म किया है, उनसे एक साल जूनियर हैं, सीनियर नहीं, एक साल जूनियर हैं अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर। कौन? अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर पाकिस्तान के जो मायानाज मुकर्रर थे, ये एक साल जूनियर हैं सुभान अल्लाह, उनसे एक साल सीनियर थे, हमारे साउथ इंडिया के अंदर मौजूद थे। अभी उनका जी मंगल के रोज इंतकाल हुआ है, फजीलतुल शेख हाफिज हफीजुर रहमान आदमी उमरी मदनी, हमेशा ये लिखा करते थे, अल अव्वल मिन अल फौजिल अव्वल, अरबी जबान में जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा उसकी पहली बैच से फारिग हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, पहली बार। अल्लाह से दुआ कीजिए, अल्लाह तबारक व तआला इंसान होने के नाते अगर उनसे कुछ गलती हुई है अल्लाह माफ फरमाए, बशरी लग्जिशों को अल्लाह माफ फरमाए, हमारा हक है। क्या हम हमारे असातिज़ा के लिए दुआ भी नहीं कर सकते? मेरे भाई जिन्होंने इतनी खिदमात अंजाम दी हैं, अल्लाह उनकी लग्जिशों को माफ़ फरमाए, अल्लाह उनकी लग्जिशों को माफ़ फरमाए, अल्लाह उनको आला इल्लीयीन में ऊंचा मकाम अल्लाह अता फरमाए, अल्लाह उनकी मगफिरत फरमाए, जन्नत की खिड़की अल्लाह मेरे उस्ताद के लिए खोल दे। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्ला कहते हैं, जब से मैंने इमाम शाफी रहमहुल्ला से पढ़ा है, इमाम शाफी रहमहुल्ला इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्ला के उस्ताद हैं, अल्लाहु अकबर, इमाम शाफी रहमहुल्ला इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्ला के उस्ताद हैं, इमाम अहमद इब्न हंबल कहते हैं, जब से मैंने इमाम शाफी से पढ़ा है कोई मेरी नमाज ऐसी नहीं गुजरती है जिसमें मैं मेरे उस्ताद को दुआ नहीं देता हूं। अल्लाह हू अकबर, दुआ दें इंशाल्लाह। मेरे एक उस्ताद हज पे जा रहे थे जिनका मैं नाम बोलूंगा, जहीरुद्दीन साहब, जहीरुद्दीन रहमहुल्लाह, अल्लाह उन पर रहम फरमाए सुभान अल्लाह। मैं शेख मुजफ्फरुल इस्लाम साहब जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के पास ड्यूटी है आज भी उनकी 30 पर 3 साल से अल्हम्दुलिल्लाह मदीने में वो ड्यूटी अंजाम दे रहे हैं, उनसे मस्जिद नबवी के इमामों ने कहा शेख मुजफ्फर से कि किसी तरह शेख जहीर को मदीना लेकर आओ, हम उनसे पढ़ना चाहते हैं। अल्लाहु अकबर। और उन्होंने मुझसे कहा, मैंने शेख से कहा, शेख ने मुझसे कहा ये उम्र सफर करने के लायक नहीं है, मगर किसी तरह गए शेख, मेरे जरिए से नहीं, गए शेख और मस्जिद नबवी के आइम्मा अल्लाहु अकबर उनके सामने बैठकर जो सनद उनके पास मौजूद थी उन्होंने पढ़ा और सनद हासिल किया। हमारे साथ ऐसे उलमा गुजरे हैं मेरे भाई, बहुत उम्र हो गई थी 90 पर 6 साल में उनका इंतकाल हुआ, जब हज को जा रहे थे करीब करीब 80 साल उम्र हो गई थी, 80 के करीब करीब उम्र हो गई थी। शेख ने जाने से पहले सारे तलबा को जमा किया, उमराबाद के सारे बच्चों को जमा करके एक लफ्ज कहा, मेरे पास दौलत बहुत आई जिंदगी में मगर मुझे कहीं ना कहीं शुबा था इस दौलत के बारे में कि ये हलाल या हराम का कोई शायबा इसके अंदर मौजूद है, इसलिए मैं वो दौलत को इस्तेमाल करके हज को नहीं गया। उनके बच्चे चमड़े की फैक्ट्रियां चलाते थे वो जमाने में,
अल्लाह बहुत नवाजा था, कहा मुझे डाउट था कहीं ना कहीं इसके अंदर अगर हराम माल शामिल हो गया इस माल से मैं हज को नहीं जाऊंगा, मुझे जो तनख्वाह यहाँ हदीस पढ़ाकर मिलती है, अल्लाह अकबर, मिश्कात पढ़ाया करते थे, अबू दाऊद पढ़ाया करते थे, जो तनख्वाह मुझे मिलती है उसके साथ जो पैसे थोड़े थोड़े जमाने में इतना वक्त हो गया कि मेरी उम्र यहाँ को पहुंच गई है और अब मैं हज को जा रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। पैसा हमेशा हलाल का रखो मेरे भाई, हलाल का अगर नहीं है तो मत जाओ हज को। दूसरा तरीका नबी का रखो, तरीका अल्लाह के रसूल का रखो, डरो अल्लाह से, डरो अल्लाह से। मेरे रसूल ने मीना में दो रकत पढ़ी, दो रकत पढ़ो, ये न कहो मसले के अहनाफ के अंदर चार रकत है इसलिए नबी का तरीका बाजू रखेंगे, मीना के अंदर मसले के अहनाफ पर अमल करेंगे, नहीं। अल्लाह से डर के अमल करो, एक ही मर्तबा हज फर्ज है, नबी के सुन्नत के मुताबिक हज करो। दूसरी बात, ठीक है पैसा हलाल का और तरीका नबी का। तीसरी बात, इखलास के साथ जाओ, पता भी नहीं चलना चाहिए आप हज को जा रहे हो, मालूम भी नहीं होना चाहिए आप हज को जा रहे हो। 99% लोग ये करते हैं जाने से पहले ढंडोरा, ऐलान नहीं कह रहा हूं मैं, ढंडोरा कौन सा लफ्ज है मेरा, ढंडोरा, जाने से पहले ढंडोरा, मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ, सारे खानदान में ढंडोरा। किसी वजह से अगर नहीं गए जनाब, इसलिए कि ले जाना अल्लाह के हाथ में है, सब कुछ है तुम्हारे पास, अगर अल्लाह नहीं चाहता तो तुम नहीं जाओगे, तुम नहीं जाओगे। किसी वजह से अगर रुक गए तो फिर यही लोग पूछ पूछ कर तुम्हारी जान निकाल देंगे, मेरा लफ्ज छोटा नहीं है, यही लोग पूछ पूछ कर तुम्हारी जान निकाल देंगे, क्यों नहीं गए, क्यों नहीं गए, क्यों नहीं गए, तुम्हारी शुगर 400 हो जाएगी। याद रखो तीन चीजें जहन में रख लो, इखलास के साथ जाने से पहले बस कुछ लोगों को जो जिनकी जिम्मेदारियां तुम्हारे ऊपर हैं उन्हें बता दो मैं अल्लाह के घर को हज को जा रहा हूं इंशाल्लाह ताला, कुछ कर्ज है उनके साथ मामला कर लो, ये तीन चीजें बतौर तोहफा इंशाल्लाह तबारक व ताला आप लोग उन लोगों तक इंशाल्लाह पहुंचाएंगे जो अल्लाह के घर को हज को जा रहे हैं इंशाल्लाह ताला। एक हदीस बोलकर यह जुमा का खुतबा इंशाल्लाह मैं खत्म कर लेता हूँ, अगर ये दर्स होता ईशा के बाद का मैं आपसे अहद लेता, ये दर्स नहीं है ये जुमा का खुतबा है, इसलिए अहद ऐसे ही मैं ले लेता हूँ, उम्मीद है आप इस पर अमल करेंगे इंशाअल्लाह ताला। मुहासबे नफ्स के बारे में है मेरे भाइयों, याद रखो अपने आप का जायजा लो इंशाअल्लाह, गौर करो, गौर करो नमाजों के बारे में, सबसे पहले गौर करो, ये पहला सवाल रोजे कियामत में किया जाएगा। बड़े अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है रमजान जैसा महीना हमारे सामने गुजरा है, एक महीने नमाजों की ट्रेनिंग पाबंदी होने के बावजूद भी आज नमाजों की पाबंदी नहीं है, सही है भाई, सही है मेरे भाइयों, आज नहीं है। मैं कई मस्जिदों में आधी सफ है, पौनी सफ है, जिस मस्जिद के अंदर ये खाल में खड़े होने की जगह नहीं मिलती थी, आज एक सफ या डेढ़ सफ या पौनी सफ पर आ गई है। अपने आप का जायजा लो सुभान अल्लाह, अपने आप का जायजा लो, नमाजों की पाबंदी करो, ये पहला सवाल होगा, पहला सवाल। दूसरी हदीस आज के जुमा की आखिरी हदीस है, मरने से पहले इंशाअल्लाह, मरने से पहले किसी का हम पर कर्ज बाकी ना रहे, किसी का एक रुपया हमारी जिंदगी में बाकी ना रहे, इतने इत्मीनान से हम मरे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह से दुआ करो अल्लाह ऐसी मौत मुझे अता फरमाए, नहीं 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 नहीं, अल्लाह ऐसी मौत आपको अता फरमाए जी, मैं दुआ करता हूँ। आप बकील होंगे, मैं बकील नहीं हूँ जी हाँ, दुआ देने में आप बकील हो सकते हैं, मैं बकील नहीं हूँ। अल्लाह मेरे हर भाई को अल्लाह ऐसी मौत अता फरमाए वो मरने से पहले किसी का एक रुपया उस पर कर्ज बाकी ना रहे, सुभान अल्लाह। जी हाँ, मैं अल्लाह से दुआ गो हूँ, आप मेरे लिए दुआ करें, मैं आपके लिए दुआ करता हूँ। क्यों? इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये प्यारी सी हदीस नबी ने बताई है, आज के जुमा का ये आखिरी टुकड़ा होगा। इस हदीस में अल्लाह मुझे भी ना लाए और अल्लाह आपको भी ना लाए, अल्लाह किसी मुसलमान को ना लाए, दुआ करो अल्लाह से, दुआ करो। इस हदीस के साथ ये जुमा में खत्म कर देता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, आप जानते हैं हदीस, मगर मैं याद दिला रहा हूँ आपको, नबी ने सवाल किया मनिल मुफलिस, बताओ जी मुफलिस कौन है, सवाल क्या है अल्लाह के रसूल का, सवाल क्या है, आखिरी है, मुफलिस कौन? याद रखो मेरे भाइयों, अगर किसी के सर पर कर्ज का बोझ है, याद रखो अच्छी तरीके से, 18 दिरहम, कितना कितना, 18 दिरहम एक जनाजे पर कर्ज था, 18, सिर्फ 18। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी जनाजे की नमाज नहीं पढ़ाई, आप पीछे हट गए थे, सिर्फ 18 दिरहम था
ابو قتادہ انصاری رضی اللہ عنہ سامنے آئے, انہوں نے ذمہ داری لی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے اب میں جنازے کی نماز پڑھاتا ہوں, صرف 18 درہم. سبحان اللہ, جو 18 لاکھ لے کے چل رہے ہیں, 18 کروڑ لے کے چل رہے ہیں, 18 پتہ نہیں, کئی لوگوں نے یہ کہہ کے چھوڑ دیا ہے جو لینا دینا ہے قیامت میں لے لیں گے, دنیا میں اس کے پیچھے جائیں گے تو بی پی بڑھنے کے سوا اور کچھ کام نہیں ہوگا. یہ سارے لوگوں کو میرا پیغام ہے, پہلے تو نیت کرو انشاءاللہ دیں گے, نیت کرو انشاءاللہ دیں گے. اللہ کہتا ہے اگر یہ نیت کرتا ہے تو میں اسے طاقت بھی دیتا ہوں. اللہ اکبر, اللہ پر یقین رکھو, نیت کرو انشاءاللہ ادا کریں گے, اللہ وہ طاقت بھی دے گا, انشاءاللہ ادا کرنے کی طاقت دے گا. اگر نہیں ملی طاقت, سچی نیت تھی, تہجد میں دعائیں مانگ رہے تھے اللہ یہ طاقت دے دے کہ میں قرض داری سے سبک دوش ہو سکوں, مگر نہیں ہو سکے, اللہ روز قیامت میں اللہ آپ کو ان سے راضی بھی کر دے گا. اللہ نے یہ وعدہ کیا ہے, سبحان اللہ, اللہ کا یہ وعدہ ہے. حدیث سن لو, نبی نے کہا مفلس کون ہے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے یہ جواب دیا, من لا درہم لہ ولا متاع, جس کے پاس پیسے نہیں ہیں, درہم نہیں ہے, سامان نہیں ہے, وہی مفلس ہے. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کا جواب ہے, سبحان اللہ, حدیث جب بھی سنتے ہیں ایمان بڑھتا ہے, میرا تو بڑھتا ہے الحمدللہ, نبی کی حدیثوں سے ایمان بڑھتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان المفلس من امتی, میری امت کا مفلس یہ ہے, میری امت کا مفلس یہ ہے. کون ہے؟ یاتی یوم القیامہ, غور سے سننا, قیامت میں آئے گا, بصلات, نمازوں کا ایک بہت بڑا ڈھیر لے کر آئے گا, نمازوں کا بڑا پابند تھا وہ, صیام اور روزہ رکھا کرتا تھا, روزے بھی لے کر آئے گا, نمازیں بھی لے کر آئے گا, وہ زکات اور زکات بھی لے کر آئے گا, سبحان اللہ, مگر ساتھ میں یہ بھی لے کر آئے گا. کیا لے کر آئے گا؟ روزے بھی ہیں, نمازیں بھی ہیں, زکات بھی ہے, سب کچھ ہے, مگر ساتھ میں یہ بھی موجود ہے, قد شتم ھذا, یہ نبی کا لفظ ہے, شتم ھذا, کسی کو گالی دیا تھا. کیا لفظ ہے؟ کیا لفظ ہے جی؟ گالی دیا, کسی کو گالی دیا, شتم ھذا وقذف ھذا, یا کبھی کسی عورت پر بہتان باندھ دیا, دیکھا نہیں مگر بول دیا, یہ کیریکٹر, بولو نا تمہاری زبان میں کیریکٹر لیس ہے, یہ کیریکٹر لیس ہے, دیکھا نہیں مگر بول دیا, وہ قذف ھذا, کسی پہ بہتان باندھ دیا, وہ اکل مال ھذا, کسی کا مال کھا لیا, وہ سفک دم ھذا, کسی کا مرڈر کر دیا, خون کر دیا, یا کرنے والے کی اس نے مدد کر دیا, وہ ضرب ھذا, یا کسی کو ایک تھپڑ مار دیا, گالی دے دیا, تھپڑ مار دیا, بہتان باندھ دیا, مرڈر کر دیا, یہ سارے لفظ اللہ کے رسول کے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. حالانکہ ساتھ میں نمازیں بھی ہیں, روزے بھی ہیں, حاجی صاحب بھی ہیں, یہ زکات بھی ادا کر رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اسے لائے گا. آپ جانتے ہیں فَيُعْطَى هَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ, سبحان اللہ, اس کی نیکیاں جتنی بھی اس نے کی ہیں ان لوگوں میں بانٹ دی جائیں گی. اب وہ خالی ہو گئی, یہی ہے مفلس, اسی کا معنی ہے مفلس, خالی ہو گیا, ابھی بھی اس کے گناہ باقی ہیں, جو دوسروں کی سزائیں ہیں اس کے سر پہ ماری جائیں گی, اٹھا کے اسے جہنم میں پھینک دیا جائے گا. مرنے سے پہلے اپنے آپ کو مفلس بنا کے نہ مرو. اللہ تعالی ہمیں بچائے, اللہ اپنے آپ کا محاسبہ کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ ایسا بہترین مہینہ رمضان جیسا گزرا ہے, اس کے بعد بھی عبادتوں میں رہنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں نمازوں کا پابند بنائے, اللہ زبان کی حفاظت کا اللہ ہمیں پابند بنائے, لوگوں کا حق اللہ ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ کا حق اللہ ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی میرا ہر وہ بھائی, میرا ہر وہ بھائی جو بیمار ہیں, اللہ اسے شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. دنیا کی سب سے بڑی بیماری شرک ہے. اللہ میرا ہر وہ بھائی جو شرک کی بیماری میں مبتلا ہے, اللہ اسے اس بیماری سے نجات عطا فرمائے, اللہ شرک سے نجات عطا فرمائے, شرک سے اللہ بچا لے, اللہ بدعت سے ہر مسلمان کو بچائے, اللہ ہر مسلمان کو توحید کی دولت عطا فرمائے. دل سے دعا کرو میرے بھائی, رات میں تہجد میں اٹھ کر خاندان والوں کو, اپنے دوستوں کو یاد کیے, دل سے دعا کرو میرا ہر وہ بھائی جو توحید سے دور ہے, اللہ اسے توحید کی دولت نوازے, اللہ اسے اتباع سنت کی دولت سے اللہ اسے مالا مال کرے. ہر وہ بھائی جو مجبور ہے, اللہ اس کی مجبوری دور فرمائے, جو پریشان حال ہے اللہ اس کی پریشانیوں کو دور فرمائے, جو قرض میں ڈوبا ہوا ہے اللہ اس کے سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے, اللہ جو ذمہ داریوں کے بوجھ میں ڈوبا ہوا ہے اللہ اتنی طاقت
طاقت دے کہ وہ ذمہ داریوں کے بوجھ سے سبکدوش ہو سکے. اللہ ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإياكم بالآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ربنا.